आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे विजेता एक्सपो फुल एचडी सेट टॉप बॉक्स, जिसके साथ में हमें मिलता है एक रिमोट, एक पावर अडेप्टर, एक वाईफाई अडेप्टर, आइडिया वीडियो केबल, एक एचडीएमआई केबल। तो दोस्तों इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको हम दिखाते हैं इसमें और हमें क्या क्या मिलता है और कैसे कैसी क्वालिटी है। दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए अखिल फ्री डिश को और बेल आइकन दबा के लेटेस्ट वीडियो पाइए सबसे पहले। तो विजेता एक्सपो सेट टॉप बॉक्स बहुत ही बढ़िया सेट टॉप बॉक्स है। एमपीजी EG4 सेट टॉप बॉक्स है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इसकी हम अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज अखिल फ्री डिश यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। और मेरा नाम है अखिल अहमद सिद्दीकी और आप देख रहे हैं अखिल फ्री डिश यूट्यूब चैनल। दोस्तों तो दोस्तों जल्दी से हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं इसमें हमें क्या क्या और मिलता है एक्स्ट्रा में। तो ये देखिए दोस्तों डिब्बा खुल गया है और सबसे पहले दोस्तों एक HDMI केबल है दोस्तों, जो कि बहुत ही बढ़िया केबल है दोस्तों। और ये 1.5 मीटर के ऊपर है दोस्तों, इसका लेंथ होंगी दोस्तों 1.5 मीटर के ऊपर। और उसके बाद में आइडिया वीडियो केबल, ये बहुत ही बढ़िया केबल है। इसको भी हम आपको निकाल के दिखाते हैं कैसी केबल है दोस्तों। इसकी वायर की क्वालिटी की बात करें तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया वायर है इसकी, और केबल बहुत ही बढ़िया है दोस्तों, जो कि इस पे गोल्डन पॉलिश भी है। और ये भी 1.5 मीटर की आती है दोस्तों। तो इसे भी हम बाजू रख देते हैं। और एक और मिल जाता है दोस्तों हमें इसमें, इसके साथ में एक एडेप्टर, जो कि हमारा ये सेट टॉप बॉक्स में पेयर हुआ रहता है दोस्तों। इसमें दूसरा कोई एडेप्टर चलता नहीं है, वाईफाई एडेप्टर, और आप लगाने की भी कोशिश मत करें। इसे भी हम बाजू रख देते हैं दोस्तों। और एक एडेप्टर मिल जाता है इसमें हमें, जो कि 12 वोल्ट का है दोस्तों, 1 एम्पेयर में आ जाता है। ये सभी लगभग सेम ही आते रहते हैं दोस्तों। इतनी कुछ खास क्वालिटी तो नहीं है इस वाले एडेप्टर की। और दोस्तों बढ़िया सा रिमोट है इसके अंदर, बहुत ही बढ़िया रिमोट है दोस्तों। ये देखिए जो विजन पकड़ा है उस टाइप में रिमोट आ जाता है ये। इसकी रबड़ की क्वालिटी की बात करें तो बहुत ही बढ़िया है दोस्तों ये भी। और मेन बात आ जाती है दोस्तों हमारा ये सेट टॉप बॉक्स। देखिए दोस्तों इसका लुक लगभग जो सेट टॉप बॉक्स आ रहे हैं अब तो सेम ही है, इसमें कोई ज्यादा कोई फर्क नहीं है। मगर दोस्तों इसमें क्या चलेगा आपको और क्या नहीं चलेगा, आपको हम पूरी ही जानकारी देंगे दोस्तों इस वाले सेट टॉप बॉक्स की आपको हम। इसे भी हम बाजू रख देते हैं पन्नी को। एक यूजर मैनुअल है दोस्तों, नहीं यूजर मैनुअल तो नहीं बोलेंगे दोस्तों, ये कंपनी का कार्ड है। नहीं दोस्तों ये तो वारंटी कार्ड दिख रहा है हमें। जैसे कि दोस्तों इस वाले सेट टॉप बॉक्स की 6 महीने की वारंटी मिल जाती है हमें विजेता एक्सपो की। और देखिए दोस्तों इसका फ्रंट पैनल की बात करें तो बहुत ही जबरदस्त फ्रंट पैनल है दोस्तों। और यहाँ पर देखिए दोस्तों ये YouTube 4K बता रहा है, मगर दोस्तों इसमें आपको क्या नहीं चलेगा हम बता देंगे आपको पहले ही। तो दोस्तों आपको YouTube तो बिल्कुल भी नहीं चलेगा इसके अंदर। जो कुछ चैनल के है कुछ वीडियो है उसमें वही चलते हैं। आप नया वीडियो सर्च करेंगे दोस्तों इसमें नहीं आता है। और दूसरी बात इसमें दोस्तों आपको वाईफाई डोंगल दूसरा कोई काम नहीं करेगा। ये वाईफाई डोंगल है तो दोस्तों यही काम करेगा इसमें, जो कि हम लगा के आपको दिखाते हैं। ये यहाँ पर लगा दिया है वाईफाई डोंगल हमने। और दोस्तों आपको बताया जैसे हमने YouTube तो बिल्कुल भी नहीं चलेगा, और जो HD चैनल है वो भी नहीं चलते हैं दोस्तों इसमें। जो आपके DD फ्री डिश के SD चैनल है दोस्तों वो चल जाते हैं, उस पर लिखे तो रहता है HD। और दोस्तों ये 1 साल का आपको इसके अंदर पेड चैनल देखने मिल जाएगा। और फ्रंट पैनल की बात करें तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया फ्रंट पैनल है दोस्तों, जैसे कि एल्पिन में आपको हमने दिखाया है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों एक ऑन ऑफ स्विच यहाँ पर है, और एक मेनू बटन, ओके, चैनल प्लस, चैनल माइनस, वेलएम प्लस, वेलएम माइनस, एक USB पोर्ट यहाँ पर मिल जाता है दोस्तों इसमें। और बैक पैनल की बात करें तो दोस्तों इसका LMB इन हो जाता है यहाँ से। और यहाँ पर देखिए दोस्तों एक USB इन हो जाता है यहाँ पर से। और HDMI आउट
और आइडिया वीडियो आउट। और दोस्तों एक पावर अडेप्टर लग जाता है यहाँ पर, जो कि 12 वोल्ट अडेप्टर है दोस्तों इसका। तो चलिए दोस्तों ये था हमारा विजेता एक्सपो दोस्तों। और ये वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों? मगर दोस्तों आपको इसमें हम HD चैनल नहीं चलते हैं बोले दोस्तों, मगर आपको हम इसमें चला के दिखाएंगे दोस्तों, और किस तरीके से चलते हैं इसमें HD चैनल दोस्तों। और पेड चैनल भी आपको 1 साल तक आपको इस कंडीशन में मिल जाएंगे। मगर दोस्तों इसमें HD चैनल नहीं चलेंगे। अगली वीडियो में आपको हम HD चैनल भी चला के दिखाएंगे। तो चलिए दोस्तों इसका यूज़र मैनुअल आपको दिखाते हैं किस तरीके से इसका यूज़र मैनुअल है दोस्तों इसकी। तो चलिए दोस्तों इसकी सिस्टम इन्फॉर्मेशन देते हैं आपको, हम इसका यूज़र मैनुअल दिखाते हैं आपको। तो ये देखिए दोस्तों हमने टीवी पे इसे लगा रखा है दोस्तों पहले से ही। आपको इसे ऑन करके दिखाते हैं, इसका मेनू दिखाते हैं किस तरीके से इसका मेनू है। और ये देखिए दोस्तों ये ऑन हो चुका है। विजेता एक्सपो फुल HD सेट टॉप बॉक्स है दोस्तों ये। और ये देखिए दोस्तों ये स्टार्ट हो चुका है। और ये देखिए दोस्तों इसका मेनू तो बहुत बढ़िया है। मेनू लुक दोस्तों उसका बहुत ही बढ़िया है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए दोस्तों इतने सिस्टम है इसमें। और यहाँ पर देखिए दोस्तों सिस्टम इंफॉर्मेशन, ये आपको ओके करके दिखाते हैं हम। और इसकी सॉफ्टवेयर की बात करें तो दोस्तों 2019 का है ये सॉफ्टवेयर। और यहाँ पर देखिए दोस्तों और एक सॉफ्टवेयर अपडेट भी है दोस्तों। और बाकी के जो फीचर है दोस्तों आप जानते हैं सभी। तो चलिए दोस्तों वीडियो कैसी लगी दोस्तों? वीडियो को बिल्कुल लाइक करिए दोस्तों। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, ताकि ऐसे ही नए नए सेटअप बॉक्स अब तक हम ला के दिखाते रहे दोस्तों। और दोस्तों ये सेटअप बॉक्स आपको ख़रीदना है दोस्तों, तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर से हमें कांटेक्ट कर सकते हैं और कमेंट भी कर सकते हैं दोस्तों। तो ये वीडियो में इतना ही था दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।